अच्छा ये बताइए, मैं ज़्यादा बोलता हूँ, मेरे बोलने का ज़्यादा काम है, मेरे गले में ना खराश आ जाती है। मैं जैसे आपको आज सुबह मैंने बताया कि मैं कफ प्रधान हूँ, कफ ज़्यादा है मेरे शरीर में, तो क्या करें कि गला ठीक रहे। छोटी इलायची और लौंग को भून के पाउडर बना लो। छोटी इलायची और लौंग को भून लो, हाँ, और उसका पाउडर बना लो। ठीक है। रोज सुबह शाम वो पाउडर चाट लिया करो। ठीक है। अगले जब तक ये लता मंगेशकर करती थी, आशा भोसले करती थी, क्या? सब बड़े बड़े गायक करते हैं। क्या इस क्या? जन्म में कभी आपका गला खराब नहीं होगा।